सब्सक्राइब करिए एसआर मोटू वर्ल्ड चैनल को और बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस आप सबसे पहले देख पाएं। वेलकम बैक दोस्तों, आप देख रहे हैं एसआर मोटू वर्ल्ड और फिर मैं आया हूँ एक नई वीडियो के साथ और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ एक हिडन फीचर के बारे में। कंपनीज जो हैं इंस्ट्रूमेंट कंसोल में काफ़ी ज़्यादा लाइट्स देती हैं इंडिकेशंस के लिए। बहुत सी लाइट्स के बारे में आपको मालूम भी होगा, लेकिन इंजन ट्रबल शूट लाइट जिसका नाम होता है, वो इंजन जब आप इग्निशन ऑन करते हैं, वो इग्निशन ऑन करने के 2-3 सेकंड तक जलती है और फिर ऑफ हो जाती है। आपने उस पर गौर भी करा होगा, सोचा भी होगा कि ये इंजन ट्रबल लाइट क्यों है। इंजन ट्रबल लाइट नाम से ही उसका पता चल रहा है कि इंजन में कोई प्रॉब्लम हो तो वो जलती है, लेकिन कंपनी क्लियरली स्पेसिफाई नहीं करती उसको कि वो ट्रबल हो क्या रहा है गाड़ी में कि जिस वजह से वो इंजन लाइट जलने वाली है। तो आज मैं आपके सामने पूरा एक्सपेरिमेंटली प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा कि क्या ऐसी चीजें जो मेल फंक्शन करती हैं, जानबूझ के उसमें मेल फंक्शन करूंगा गाड़ी में, जिससे आपको पता चलेगा कि क्या ऐसी चीजें हैं जो मेल फंक्शन कर रही हैं और उसके बाद ये इंजन लाइट क्या इंडिकेशन शो कर रही है कि आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। कंपनी जो है इस लाइट को क्लियरली स्पेसिफाई नहीं करती, सिर्फ इंजन ट्रबल शूट लाइट बोलती है कि इंजन में कोई ट्रबल होगा तो आपको मिल जाएगा। अब इंजन में ट्रबल से क्या मतलब है, अभी अपन गाड़ी पर भी आएंगे, अभी ये शॉर्ट बंद करके गाड़ी पर भी आऊंगा, मैं आपको दिखाऊंगा हर चीज़ करके कि कौन सी लाइट के बारे में मैं बात कर रहा हूँ और कुछ ना कुछ गाड़ी में मेल फंक्शन करके देखूंगा कि उससे वो लाइट जल रही है या फिर नहीं जल रही। कुछ लोगों ने YouTube पे वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं कि ये जो इंजन ट्रबल लाइट है FZ पर बना चुके हैं। मैं देख चुका हूँ कि जब ये एक क्रैश सेंसर की तरह काम करती है। क्रैश सेंसर से मतलब ये है कि जब गाड़ी गिर जाए तो ऑटोमेटिक कंपनी ऐसा सेट करके देती है कि इंजन जो है वो ऑफ हो जाए, यानी कि अगर आपका एक्सीडेंट होता है तो इंजन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा गाड़ी गिरने की सिचुएशन में। तो ये क्रैश लाइट की तरह तो काम करती ही करती है, लेकिन इसके और भी बहुत सारे काम है जो कंपनी जिसको क्लियरली स्पेसिफाई नहीं करती, बोलती नहीं है कुछ भी। यूजर मैनुअल में भी आप पढ़ेंगे तो बस इतना लिखा होगा कि कोई भी इंजन में ट्रबल होगा तो ये लाइट आपको इंडिकेट करेगी। ये लाइट इंडिकेट करे तो आप सिर्फ सर्विस सेंटर जाएं, और इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं लिखा रहता। तो आपको बताऊंगा अब। तो सबसे पहली चीज़ कि इंडिकेशन आता काहे का है, इंजन का। इंजन का इंडिकेशन देखिए कोई लाइट नहीं दे सकती, इंजन का इंडिकेशन नहीं दे सकती ये लाइट, क्योंकि इंजन में मैकेनिकल पार्ट्स है और इसमें कोई ऐसे सेंसर नहीं है जो मैकेनिकल पार्ट्स को सेंस करें। ये जो इंडिकेशन है, ये जो इंजन लाइट इंडिकेट करती है, वो इंडिकेट करती है वायरिंग हार्नेस में कोई भी अगर मेल फंक्शन हो रहा हो, यानी कि क्योंकि ये फ्यूल इंजेक्टेड बाइक है तो इसमें इंजन लाइट आपको मिलती है। जो फ्यूल इंजेक्टेड बाइक नहीं होती उसमें आपको कभी कभी कुछ बाइक्स में इंजन लाइट नहीं भी मिलती। तो फ्यूल इंजेक्टर बहुत सारे सेंसर्स पर वर्क करता है एक्यूरेसी के लिए। तो अगर उसमें से कोई एक भी सेंसर मेल फंक्शन कर जाए तो पूरा फ्यूल सिस्टम मेल फंक्शन करने लगता है, जिससे मिक्सचर भी बिगड़ सकता है, माइलेज बिगड़ जाता है, परफॉर्मेंस बिगड़ जाता है, आरपीएम फ्लक्चुएशन होने लगते हैं। तो ये सब चीज़ें जो होने लगती हैं जिससे ECU को सही डेटा मिल नहीं पाता जब कोई भी सेंसर मेल फंक्शन करता है। तो अब मैं सेंसर में मेल फंक्शन करके जान करके देखूंगा कि क्या ये इंजन लाइट सही में काम की है, क्या ये सही में कुछ इंडिकेट करती है, कुछ फायदा है इसका या नहीं है। तो ये सब चीज़ें आज मैं देखने वाला हूँ। तो जो इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स गाड़ी में हैं, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है, मेनली फ्यूल इंजेक्टर सिस्टम, उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो ये वो इंडिकेट आपको करती है। तो चलिए आइए अब देखते हैं कि अगर मैं कोई मेल फंक्शन करता हूं तो क्या ये इंजन लाइट सही में आपके काम की होगी या फिर नहीं होगी। आप ये देखेंगे अगर मैं इग्निशन ऑन करता हूं गाड़ी का तो 2 से 3 सेकंड तक की ये लाइट यहाँ पे इंजन ट्रबल शूट लाइट जलेगी। वो लाइट 2 से 3 सेकंड जल के अगर बंद हो जाती है, यानी कि आपके इंजन के FI सिस्टम में या फिर कोई वायरिंग हार्नेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ये इंडिकेट कर रही है। अगर वो 2 से 3 सेकंड के बाद भी जलती रहती है, यानी कि इंजन में कोई प्रॉब्लम है। तो ये लाइट बंद हो गई, अभी इंजन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मैं मेनली इस वीडियो में यामाहा FZ पर फोकस कर रहा हूँ और जितनी भी फ्यूल इंजेक्टेड बाइक्स हैं उन पर। तो यहाँ पे ये है फ्यूल इंजेक्टर, ये इंजेक्टर होता है, वहाँ ऊपर एक फ्यूल पंप रहता है जो टैंक से कनेक्टेड रहता है और यहाँ से जो है पूरी फ्यूल सप्लाई जाती है। और ये जितने भी वायर्स जितने भी हैं, ये सब सेंसर्स हैं, इनमें बहुत सारे सेंसर्स दिए रहते हैं एक्यूरेसी के लिए। सेंसर है और यहाँ पर और आप पीछे देखते हैं तो ये जो एग्जॉस्ट के पीछे एक और वायर गया हुआ है, वहाँ पर ये आपको अब दिख रहा होगा, वो वाला जो वायर है वो O2 सेंसर होता है। वो ये सेंस करता है कि लीन मिक्सचर है या फिर रिच मिक्सचर है। आपसे मैं यही कहूँगा कि ये वीडियो देखकर आप अपनी गाड़ी में कोई भी टेस्टिंग ना करें, मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा। तो अगर मैं इसको हटाता हूँ यहाँ पे से तो आपको दिखते हैं कि ये जो कपलर है यहाँ पर, ये कपलर जो है ये वायरिंग के लिए दी गया है। सेंसर जो है वो अंदर है इसके। तो अगर इस कपलर को मैं निकाल दूँ तो होता यह है कि ये सेंसर ऑफ हो जाएगा। यहाँ से मैंने इसको निकाल दिया तो ये ऑफ हो गया है सेंसर। यहाँ से जो डेटा ECU को जाना था और ECU से FI का डेटा जाना था, वो डेटा अब नहीं जा पाएगा। ECU को कंप्लीट डेटा नहीं मिल रहा, तो कंप्लीट एक्यूरेसी से फ्यूल सप्लाई गाड़ी में नहीं हो पाएगी। तो अब देखते हैं कि होता है क्या। तो अब मैं इग्निशन ऑन करके देखता हूँ क्या इंजन ट्रबल लाइट जल रही है।
ये देखिए अब ये इंजन ट्रबल लाइट जो है ये ब्लिंक कर रही है, यानी कि ये शो कर रही है कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम हुई है, कोई चीज़ मेल फंक्शन कर रही है, ECU को डेटा नहीं मिल रहा है। ये देखिए अब अपन बाइक को स्टार्ट करके देखते हैं कि ECU को कम डेटा यानी कि कंप्लीट डेटा नहीं मिलेगा तो भी क्या गाड़ी स्टार्ट होगी, चलेगी, क्या होगा। ये लाइट जो है अब यहाँ पे फिक्स हो चुकी है, ब्लिंक नहीं कर रही, यानी कि बस ये शो कर रही है कि इंजन में है कोई प्रॉब्लम। अभी RPM एकदम से लो हो गया है यहाँ पे, ये देखिए RPM में फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं। अब ये देखिए RPM कितना लो जाता जा रहा है, धीरे धीरे कम हो रहा है, फ्लक्चुएशन आ रहे हैं RPMs में। अब चलिए सेंसर को मैं वापस लगा देता हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पे नीचे ये कोई से वायर्स हैं, ये मुझे पक्का नहीं बता सकता मैं कौन सा सेंसर है, लेकिन ये वायर्स हैं। तो चलिए इसको निकालते हैं। ये आपने निकाल दिया। अब देखते हैं इंजन लाइट जल रही है या नहीं। जी हाँ, ये इंजन लाइट अभी भी जल रही है क्योंकि कोई मेल फंक्शन हुआ है वहाँ पे, तो ये इंजन लाइट आपको ये शो कर रही है कि हाँ कुछ हुआ है। तो अब स्टार्ट भी करके देखते हैं क्या गाड़ी स्टार्ट होगी। ये देखिए गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो अब वो निकालने के बाद ECU को डेटा कुछ ज़्यादा ही कम पड़ गया, जिससे FI सप्लाई नहीं कर पा रहा फ्यूल, तो उससे गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही और इंजन लाइट जलने लगी। अब यहाँ पे आपको दिख रहे हैं सारे सेंसर्स जैसे कि एक्यूरेसी से लगे हुए थे पहले वैसे ही लगा दिए हैं। ये भी लगा दिया, ये भी लगा दिया। ये वाला जो सेंसर है ये टेम्परेचर या प्रेशर सेंसर रहता है, इसको भी मैंने निकाला था, लेकिन इसके लिए आपको स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी और इसको निकालने में कुछ टूट भी सकता है, इसलिए इसको आप ना निकालें। इसको निकालने के बाद भी गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो अब पूरे सेंसर्स लग गए हैं वापस। अब ये देखते हैं क्या अभी भी इंजन लाइट जल रही है। और ये इंजन लाइट आई 2 से 3 सेकंड के लिए और ये चली गई, यानी कि गाड़ी में कोई भी मेल फंक्शन नहीं है। और मैं गाड़ी को स्टार्ट भी करता हूं तो RPM भी फ्लक्चुएट नहीं करेगा। ये देखिए बिल्कुल कांस्टेंट RPM पर है गाड़ी। अब ना RPM बढ़ रहा है ना कम हो रहा है। अब ये सेंसर का काम ये है कि ये फ्यूल इंजेक्टर की कोई भी मेल फंक्शन हो रहा है अगर वायरिंग हार्नेस में, तो ये उसको पकड़ के तो गाड़ी को आपको इंडिकेट कर देगा। अब ये जो दूसरे लोगों ने वीडियो बनाई थी कि ये क्रैश सेंसर भी है, तो वो भी आपको टेस्ट करके बताता हूँ कि ये क्रैश सेंसर कैसे है। अब क्या करता हूँ, मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। अब गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। अब अगर अपन इसको गिरा देते हैं, या लेफ्ट साइड आप या राइट साइड इसको गिरा देते हैं, तो ऑटोमेटिकली इंजन ऑफ हो जाता है। अब वापस अगर आप गाड़ी को उठा देते हैं और आप स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, तो यहां पे आपको इंजन लाइट ब्लिंक करेगी और गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अब इसको रीसेट करते हैं, अगर आप ऑफ करते हैं और फिर से ऑन करते हैं, तो अब ये स्टार्ट हो जाएगी। तो ये एक क्रैश सेंसर की तरह भी काम करता है। मेरे चैनल पर आपको बाइक से रिलेटेड सभी तरह के रिव्यूज़ देखने को मिल जाएंगे, मॉडिफिकेशन ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे और कुछ इस टाइप की नॉलेज वाली वीडियोस भी मिल जाएंगी। तो अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा तो इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए, आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और यूजर नेम अभी आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही था मोटिव कि आपको बताऊं कि ये इंजन लाइट जो कंपनी देती है इसका फ़ायदा क्या होता है, यानी कि ये सही में किसी काम की होती भी है या नहीं होती, क्योंकि आप इग्निशन ऑन करते हैं 2 सेकंड तक जलती है फिर ऑफ हो जाती है। तो आखिर क्या इंडिकेशन ये लाइट देती है और किस काम ये आती है, आपको भी इतनी नॉलेज अपनी बाइक के बारे में होनी चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक कर बिना न जाएं। सो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड टिल देन वेट फॉर माय नेक्स्ट अपकमिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस।